हेलो दोस्तों नमस्कार मु चित्तरंजन आज गोटे नुआ ब्लॉग वीडियो आसी बर्तमान मु अच्छी कंस्ट्रक्शन साइट रे आउ बर्तमान 32 फ्लोर रू मु तलू जाऊँगी आपण मैंने देखु बर्तमान ये बिल्डिंग हूँ 32 फ्लोर प्लस टेरेस प्रेस कला टोटाल हूँ 36 फ्लोर मु बर्तमान पूरा सीढ़ी रे तलू जाऊँगी बर्तमान सुधा मुझे पड़ी आसिली 20 फ्लोर को आपण मैंने देखिपे सीढ़ी अवस्था कौन लाइट भी ना कि ना किए भावुव जो कंस्ट्रक्शन साइट इंजीनियर बहुत बढ़िया ये सी ना बहुत किसी करा पड़ू आदि मेहनत आ सीढ़ी रे पूरा ऊपर चढ़ला को गोड़ आंठू गंठी टोटाली माने राति जहाँ हूँ माने कहार कथा नहीं बर्तमान आप देखुए ये किसी सीढ़ी रे लाइट भी ना ये हूँ आमर लिफ्ट लबी एरिया है ये लिफ्ट हूँ 5टा लिफ्ट ये देखिपे ये टोटाल ब्लॉक वर्क हो सारा 5टा लिफ्ट ये तो बर्तमान मुझे देखी 20 फ्लोर आउ ये लिफ्ट लबी एरिया आउ बर्तमान देखिया जीवा आम कौ सीढ़ी रे ना जो सीढ़ी लाइट अच्छी ये भी गोटे लिफ्ट देखो कंस्ट्रक्शन साइट बहुत सारा आपको मिल डेब्रिज कचरा बहुत सारा मिल कि देखिकी जगी रखिकी चलिया पड़ो बर्तमान देखो मुझे सीढ़ी रे ओल्ही चलती सीढ़ी रे रेलिंग भी लगी जाइए आप देखुए सीढ़ी रे रेलिंग लगी जाइए आउ लाइट ये पट सीढ़ी अच्छी बोलिक ये सीढ़ी रे आम जाऊँ किंतु कंस्ट्रक्शन साइट रे आउ गोटे कथा सब ध्यान रखुवे कंस्ट्रक्शन साइट हूँ बहुत डेंजर साइट कारण काम कला हेलमेटा निहाती पिंधा पड़े हेलमेट ये पिंधा पड़े बड़ बड़ मेटेरियल हेलमेट रक्षा करें धरी नि किसी गोटे ब्लॉक बड़ टुकड़ा पड़गला ताकू रक्षा करें किंतु छोट छोट किसी गिटी फिटी हो कि पिन पति हो तादू रक्षा करें तो से हेलमेट जैकेट आम ये पिंधुचु जदि साइड किसी गोटे एक्सीडेंट हो गला जो ये जो रिफ्लेक्सिंग देख ये जो रिफ्लेक्सिंग पट्टीटा पड़ी एटा आपण मैंने देखुए बहुत सारा रोड रे ट्रैफिक वाला को ये सब जिन दिखाई कारण ये जिनसटा जब पिंधिकी तुम केते किलोमीटर भी ठिया होता जब लाइट तापर पड़ो ना पूरा रिफ्लेक्सिंग हम तो से ये रिफ्लेक्सिंग जैकेटा पिंधा जाए आ बर्तमान टाइम तो आप जानी बर्तमान टाइम हो गला केते रुहतु बर्तमान टाइम निहाती मु भावुची 8टा बाजलानी 8टा बाजलानी आउ पूरा लंच रो आसी थी बर्तमान तल को ओह्लौची कारण लोक भी काम करुले आ चिपिंग काम चलता से मुझे लोक छाड़ी जाई हेनी लोक छाड़ी ये जाइबनी कहीं हाईराइज बिल्डिंग काम लोकर काम सर लोक विदा कर तुम जीव ना कि भी गोटे प्रॉब्लम है जदि तो साइट रे जी रेस्पॉन्सिबिलिटी पर्सन थी जिनसटा जीव से हाईराइज बिल्डिंग रे आमे लोक छाड़ी के जाऊना कारण ये वीडियोटा आज कहीं कली मुझे एमती सीढ़ी रे एमती देखुली मुझे कहली एकुटिया मुझे जाऊँगी एकुटिया कौन गोटे जी गोटे वीडियो बनईकी जा देखिया यहाँ पब्लिकर कौन किमतिया माने रिप्लाई आसला जे कंस्ट्रक्शन साइट रे कौ भली काम होता पर्यंत रोचंती लेबर हूँ स्टाफ हूँ आउ कौ भली काम सब होला केते प्रकार असुविधार सम्मुखीन होती आ गोटे कथा मन रखु इंडस्ट्रीज अवश्य 8 घंटा पर्यंत ड्यूटी किंतु कंस्ट्रक्शन 8 घंटा ना कंस्ट्रक्शन आपणकर मिनिममटा हूँ 12 घंटा है मिनिममटा हूँ 12 घंटा आउ तापर तुम एक्स्ट्रा तुम कर ये देखुए लिफ्ट ये सब केते माने डेंजर देखुए आमर यहाँ बेरिकेसन हो रही है सब अंधार हो जाए देखिपार थे आउ ये देखु किमतिया गाढ़ा केते माने ये गाढ़ा माने केते आम सब सेफ्टी रे लोक सुरक्षा रे माने काम करिया पड़ू बर्तमान से सीढ़ी से बाट पर्यंत लाइट थी से सीढ़ी रू फेर एपट सीढ़ी पलि आसली कारण एपट सीढ़ी आम गले पक्का ग्राउंड फ्लोर आम जीव कि सेपट सीढ़ीटा जोटा अच्छी सेटा जीव कौटी कहल डायरेक्ट आमर बेसमेंट को जीव तो बेसमेंट को आमर जा कि आवश्यकता ना एक्चुअली कथा कह गले ये लाइट पूरा बंद लाइट कौन गोटे प्रोब्लेम होते सीढ़ी लाइट बंद ये टोटाल 10 फ्लोर ही लाइट बंद तो ठीक अच्छी वीडियोटी बर्तमान बंद करुच्ची
लाइट नाई आ ये वीडियोटी आपण मानक केमती लागला सो प्लीज लाइक कमेंट शेयर करी कहिबे। धन्यवाद रहुछि।